इस वक्त आ रही है एयर स्ट्राइक के बाद वायुसेना प्रमुख की पहली प्रेस कॉन्फ्रेंस और उन्होंने MiG-21 की तारीफ करते हुए कहा कि F-16 पाकिस्तान का विमान हमने मार गिराया है। बड़ी खबर इस वक्त, आज तक पर पाकिस्तान के F-16 को मार गिराने पर वायुसेना प्रमुख का ये बयान भी आया है और एयर स्ट्राइक के बाद ये पहला वायुसेना प्रमुख का बयान आया है जिसमें उन्होंने कहा है कि हमने पाकिस्तान के F-16 को मार गिराया है और ये जो F-16 को हमने मार गिराया वो हमने MiG-21 से मार गिराया था। तो बड़ी खबर इस वक्त की यही है कि वायुसेना ने आधिकारिक तौर पर पहली बार एयर, सुनिए, नो फिटनेस द तेजस हैज गॉट द IOC इन आई थिंक 2013 करेक्ट, IOC has been given on 2013 and the specs to release to manufacture that was given for FOC was given on 31st of December in which we said that okay, now this is the design that is for you, HAL can go ahead and manufacture, this is the design for the FOC aircraft. Sir, are you going to provide training for women for the exclusively for LCA? There no aircraft that is exclusive for women. No sir. Are going to now give training for the It depends on which stream she goes to. Right now I think two of them are in MiG-21s. Okay sir. From Hindu please. Sir, mid-air accidents have been disturbing IA for long period. Several pilots have lost life. Is there a need to decommission older aircraft? And one more question. And when is the induction of Rafale expected? Rafale should come into our inventory in the month of September. Yes, we have a plan for inducting new aircraft. That is why we have signed a contract for 36 Rafales. 40 LCAs we have signed a contract. We have to get about 1.5 squads worth still of Sukhoi 30 from HAL. And in addition, we are going to sign the contract. We have issued the RFP and now we have to do the cost negotiating committee and then sign the contract for 83 LCAs. And thereafter, after LCA Mark 1A has been delivered, then we'll go to Mark 2. Then about 6 squadrons are required of Mark 2, which will ultimately replace the Jaguar, the MiG-29 and the Mirage 2000 aircraft. And thereafter, the next step after that, we go to AMCA. So there is a plan as to how we take out the old aircraft and get in a new aircraft. That plan has always been in place. What is the present human enrollment ratio in the Indian Air Force? Thirteen percent. No, actually, he's talking about expansion of air squadrons in the southern area. He's talking about... We have got this station is established to hold two LCA squads. So we've got one LCA squad, then one more will come. Then as they get being produced, then we'll keep about 1 to 2 out here and rest we'll push out to the forward areas. As it is, this is a place that we use for training. It's got a wonderful training environment. It is close to HAL Bangalore Division for technical support. But the squadrons will fight in the western or the northern borders, wherever they are deployed. Sir, China's threat across the Indian Ocean and all. Hello. We'll take from Dundas. Depending on the number of vacancies and merit. If they are interested, they will be permitted to. Yeah, they will. If they opt for it, they will be permitted to come to the permanent commission. That is depending two things. First of all, the merit vacancies. And most importantly, they have to opt for it because they have joined the FOSO Short Service Commission. Thank you so much, sir. Thank you so much. We are running out of time. No. Listen. Excuse me. No. We are running out of time, It is an ongoing operation. I will not comment on it. Thank you so much, gentlemen. Thanks for the cooperation. We are winding up. Thank you.
वायुसेना प्रमुख बीएस धनोआ ने पहली बार एयर स्ट्राइक को लेकर उठ रहे सवालों के तमाम जवाब दिए हैं। उन्होंने कहा कि हमने हमला किया, हमने लक्ष्य निर्धारित किया, हमारे विमानों ने उन लक्ष्यों को टारगेट किया, टारगेट को हमने हिट किया और हम उसमें कामयाब। वन इज अ प्लान्ड ऑपरेशन इन विच यू प्लान एंड कैरी आउट लाइक द फर्स्ट स्ट्राइक दैट वी डिड। सो क्वेश्चन आई वांट टू आस्क यू, वाज देयर एनी बाइसन इन दैट? नो ना, आवर बेस्ट एयरक्राफ्ट वर देयर इन दैट। But when the adversary does a strike onto you, every available aircraft goes in, irrespective of which aircraft it is. All aircraft are capable of fighting the enemy. Thank you. No, it's already done. Thank you so much. Thank you. बीएस धनोआ ने कहा कि हमने एयर स्ट्राइक की, लक्ष्य निर्धारित किए, हमने निशाना साधा और दुश्मन को मारा, आतंकवादियों के ठिकानों पर बम गिराए, वो सटीक थे, हमारी एयर स्ट्राइक सही थी, लेकिन कितने लोग मारे गए ये गिनना वायुसेना का काम नहीं है। तादाद कितनी थी आतंकवादियों के बारे जाने की वो सरकार बताएगी, लेकिन हमने सफलतापूर्वक एयर स्ट्राइक की है, हमने ये ऑपरेशन शुरू किया था, पाकिस्तान में अभी ऑपरेशन हमारा ख़त्म नहीं हुआ है, ये कई चरणों में चलेगा, हमने उनका F-16 मार गिराया है, MiG-21 से हमने वो गिराया है। तो तमाम उठ रहे सवालों के वायुसेना प्रमुख बीएस धनोआ ने पहली बार एयर स्ट्राइक पर जवाब दिए हैं। उन्होंने कहा कि हमले में कितने लोग मारे गए ये गिनना एयरफोर्स का काम नहीं है। धनोआ ने कहा कि हम ये देखते हैं कि जो टारगेट हमें दिया गया है, जो टारगेट हमने चुना है, उसको हमने हिट किया या नहीं किया, अर्थात मतलब ये हुआ कि हमने उसे मारा या नहीं। विंग कमांडर अभिनंदन को धनोआ ने कहा कि उनके फिटनेस सर्टिफिकेट के बाद हम ये फैसला करेंगे कि वो विमान उड़ा पाएंगे या नहीं। गौरव सावंत हमारे संवाददाता हमारे साथ हैं। ऑपरेशन अभी खत्म नहीं हुआ, गौरव क्या मतलब है इसका? एक बहुत बड़ी बात की है वायुसेना अध्यक्ष एयर चीफ मार्शल बीएस धनोआ ने। उन्होंने कहा कि जो खतरा है पाकिस्तान से आ रहे आतंकवाद का, वो बिल्कुल अभी टला नहीं है, इसीलिए जो ऑपरेशंस हैं वो भारतीय वायुसेना के बरकरार है। इस समय श्रीनगर में भी कॉम्बैट एयर पेट्रोल, जम्मू कश्मीर हो या पश्चिमी सीमा हो, कॉम्बैट एयर पेट्रोल भारतीय वायुसेना के निरंतर भारत की हवाई सीमा की सुरक्षा कर रहे हैं। सईद, यही नहीं, उन्होंने ये भी कहा कि एक आतंकवादी मारा गया या दो या 300, ये फर्क नहीं पड़ता, लेकिन संकेत क्या है कि भारत पाकिस्तान में घुसकर आतंकवादियों को निशाना बना सकता है, और ये क्षमता भारतीय वायुसेना ने साफ तौर पर दिखाई है। सईद, बिल्कुल। तो मतलब क्या हुआ कि अभी इस तरह की जो एयर स्ट्राइक हमने की थी गौरव, जारी रहेगी, आतंकवादियों के और ठिकाने निशाने पर हैं, एक ऐसा प्लान वायुसेना के पास है, सरकार के पास है, जिसका हमें इंतजार करना होगा। जब भी भारत के ऊपर खतरा आएगा, क्योंकि विदेश सचिव की भी बात आपने सुनी सईद, विदेश सचिव ने कहा था कि अंदेशा ये था कि बालाकोट में बैठे आतंकवादी भारत को निशाना बना सकते हैं, उसकी वो तैयारी कर रहे थे, इसीलिए एक प्रीएम्प्टिव स्ट्राइक की गई थी, यानी वो खतरा भारत की सीमा में घुसता उससे पहले उस खतरे को नेस्त नाबूद किया गया। यही बात अब वायुसेना अध्यक्ष भी कह रहे हैं कि अगर ये इंटेलिजेंस होगी कि अगर भारत पर खतरा एक बार फिर मंडराएगा, तो भारतीय वायुसेना हो, सेना हो या नौसेना हो, वो पाकिस्तान से आ रहे आतंकवाद को यथासंभव मुंहतोड़ जवाब देगी। सईद, ये जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई आज गौरव, अब से कुछ देर पहले, क्या एयर चीफ मार्शल धनोआ ने तमाम सवालों के जवाब दे दिए हैं? और ये भी महत्वपूर्ण था, उन्होंने कहा कि हमारा काम सिर्फ मारना है, गिनना नहीं है, इसको कैसे समझे? बहुत बड़ी बात सईद उन्होंने की है कि भारतीय वायुसेना का काम केवल दुश्मन को मारना था, दुश्मन की कितनी लाशें वहां गिरी हैं, कितने आतंकवादी वहां मारे गए हैं, ये महत्वपूर्ण वायुसेना के लिए नहीं है, क्योंकि उनको एक लक्ष्य दिया गया था और उन्होंने उस लक्ष्य को हासिल किया आतंकवादियों के बालाकोट टेरर ट्रेनिंग कैंप पर निशाना बनाकर। उसके बाद ये सरकार की जिम्मेदारी है, मतलब ये जो हमारी सुरक्षा एजेंसीज हैं, इंटेलिजेंस एजेंसीज हैं, उनकी जिम्मेदारी है, ह्यूमन इंटेलिजेंस हो, इलेक्ट्रॉनिक इंटेलिजेंस हो, सिग्नल इंटेलिजेंस हो, उन सब के जरिए वो ये पता लगाएंगे कि कितने आतंकवादी वहां मारे गए।